Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursaleen. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. ناظرین کرام, گزشتہ نشست میں آپ کے سامنے یہ بات آئی تھی کہ ایک باپ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کی جسمانی تربیت کرے, اور اس سلسلے میں کئی ایک اہم نکات پر روشنی ڈالی گئی تھی. آج کی اس نشست کے اندر ایک باپ کے اوپر, ایک والد کے اوپر اس کے بچوں کے تعلق سے معاشرتی ذمہ داریاں کیا ہیں, اجتماعی ذمہ داریاں کیا ہیں, اس کو بیان کیا جائے گا. ایک انسان جب کئی لوگوں کے ساتھ رہتا ہے تو اسے ایک گھر کا نام دیا جاتا ہے. اسی طریقے سے ایک جگہ جب کئی گھر رہتے ہیں تو اسے ایک معاشرہ, ایک سوسائٹی کا نام دیا جاتا ہے. معاشرے میں بچوں کو کس طرح رہنا چاہیے, وہ کون سی اجتماعی اخلاق ہیں بچوں کو جس کا پابند ہونا چاہیے, بچوں کو جس پر کاربند رہنا چاہیے, بچوں کو جس پر عمل کرنا چاہیے. آئیے قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہم جانتے ہیں کہ ایک باپ اپنے بچے کی اجتماعی اور معاشرتی تربیت کیسے کرے. ایک باپ کو چاہیے کہ اپنے بچے کو ہمیشہ اس بات کی تعلیم دے کہ اس کا بچہ جب کبھی بھی بات کرے, جب کبھی بھی بولے تو سچی بات بولے, اچھی بات بولے, جھوٹ نہ بولے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرن او المس. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جو کوئی شخص اللہ رب العالمین پر ایمان رکھتا ہے اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے, اسے چاہیے کہ بھلی بات کہے, سچی بات کہے, اچھی بات کہے, کسی کے حق میں مفید بات کہے, ورنہ خاموش رہے. اپنے بچوں کو یہ حدیث بتلائی جائے, اس حدیث کی تشریح کی جائے, اس حدیث کا معنی بتلایا جائے کہ دیکھو تم اگر اپنی زبان سے بولنا تو حق بات بولنا, سچ بات بولنا, ایسی بات بولنا جس سے تمہارا فائدہ ہو یا کسی اور کا فائدہ ہو, اور اللہ کے واسطے کبھی بھی ایسی بات مت بولنا کسی کا نقصان ہو, ذاتی طور پر یا مالی طور پر یا کسی اور طور پر. کوئی ایسی بات نہ بولنا جس سے تمہارا دین خراب ہو جائے, جس سے تمہارا ایمان خراب ہو جائے, جس سے تم گناہ کے مرتکب بن جاؤ, ایسی بات اپنی زبان سے نہ نکالنا. تو اجتماعی تربیت کا تقاضا یہ ہے کہ بچے کو ہمیشہ اچھی بات اور سچی بات کہنے کی تعلیم دینی چاہیے, اور اچھی بات اور سچی بات کہنے کی ترغیب دینی چاہیے. اسی طریقے سے ایک باپ کو چاہیے کہ اجتماعی تربیت دیتے وقت وہ اپنے بچوں کو اس بات کی بھی تربیت دے کہ وہ کسی کے اوپر لعن طعن نہ کرے, کسی کو برا بھلا نہ کہے, اپنی زبان کو پاک رکھے, اپنی زبان کو صاف ستھرا رکھے, غلط جملے بول کر کے, غلط بات کے ذریعے سے اپنی زبان کو گندا نہ کرے, اور دوسرے کی عزت کو داغدار نہ کرے, دوسرے کو تکلیف نہ دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے, لیس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذیء. مومن بہت زیادہ لعن طعن کرنے والا, فحش گو اور بد زبان نہیں ہوتا ہے. اپنے بچوں کو اس کی تعلیم دی جائے, اپنے بچوں کی اجتماعی تربیت کرتے وقت اس بات کو سکھلایا جائے, یہ بات بتلائی جائے کہ بیٹا اگر تم سماج اور معاشرے میں رہتے ہو, کئی لوگوں سے تمہاری ملاقات ہوتی ہے, کئی لوگوں سے تمہارا ملنا جلنا ہوتا ہے,
तो देखो अपनी ज़ुबान से गलत बात मत निकालना कि कोई मोमिन लान तान करने वाला नहीं होता है, मोमिन फैशगो नहीं होता है, मोमिन बदकलामी करने वाला नहीं होता है, बल्कि मोमिन सच बोलने वाला होता है, अच्छी बात बोलने वाला होता है, मीठी गुफ्तगू करने वाला होता है। इसी तरीके से इज्तिमाई तरबियत का एक हिस्सा ये भी है कि एक बाप को चाहिए अपने बच्चे को समझाए कि बेटा समाज और माशरे में कहीं जब तुम कोई बुराई देखो तो उसको रोकने की कोशिश करो, अगर अल्लाह ने तुम्हें ताकत दिया हाथ से रोकने की तो हाथ से रोको, हाथ से रोकने में तुम्हारा नुकसान है तो ज़ुबान से कहो ये काम गलत है, ये काम मत करो। अगर तुम ज़ुबान से नहीं कर पाते हो तो बेटा उस बुराई को तुम अपने दिल में बुरा जानो और उस बुराई के करीब ना जाओ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मन रहा मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिरहु बियदिही फइन लम यस्तति' फबिलिसानिही फइन लम यस्तति' फबिकल्बिही वذلک अज़अफुल ईमान। तुम में से जब कोई शख्स किसी मुनकर को देखे, खिलाफ शरय बात देखे, खिलाफ शरय उमूर देखे, शरीयत के मुखालिफ कोई काम देखे तो उसको चाहिए अपने हाथ से रोके। ये रोकने का पहला मरहला है। अगर हाथ से नहीं रोक पाता है तो उसको चाहिए कि अपनी ज़ुबान से रोके कि भाई ये काम मत करो, ये काम गलत है, तुम लोग ऐसा क्यों करते हो। अगर ज़ुबान से कहने में भी दुश्वारी होती है, वो नहीं कह पाता है, तो शरीयत इस्लामिया ने उसको इस बात की ताकीद की है, इस बात का हुक्म दिया है कि उस बुराई को वो अपने दिल में बुरा जाने, उस बुराई के करीब ना जाए, उस तरह के लोगों से मोहब्बत ना जतलाए, अपनायत ना जतलाए। क्योंकि अगर उनसे मोहब्बत जतलाएगा, अपनायत जतलाएगा, तो ये समझेंगे कि हमारे ये काम अच्छा है, हमारा ये काम बुरा नहीं है। तो एक बाप को चाहिए कि अपनी औलाद को इसका हुक्म दे और ख़ुद वो बाप इस तरह अमल करे और अपने बच्चे के लिए एक अमली नमूना बने। इसी तरीके से इज्तिमाई तरबियत का एक हिस्सा ये भी है कि एक बाप अपने बच्चों के दिल के अंदर खैर सगाली, रहमत व शफ़क़त के जज्बात पैदा करे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, यरहमुहुमुर रहमान इरहमु मन फिल अर्द यरहमुकुम मन फिस समा, कि रहम करने वालों पर रहमान रहम करता है। तुम दुनिया वालों पर रहम करो, अल्लाह तुम पर रहम करेगा, करो मेहरबानी तो अहले ज़मीं पर खुदा मेहरबान होगा अरशे बरी पर। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके ऊपर रहम करेगा, आप को अपनी रहमत के साए में ढांप लेगा, शर्त यह है कि आप दुनिया वालों के साथ रहम करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान हर एक को इस बात की तरफ दावत देता है कि उनके दिल के अंदर रहम हो, नरमी हो, वो दूसरों की तकलीफ़ को देख करके तकलीफ़ में मुब्तला हो जाएं, दूसरों की परेशानी को देख करके परेशानी महसूस करें और हत्तल इम्कान उसको दूर करने की कोशिश करें। ये रहम का जज्बा उनसे तकाजा करता है। लेकिन आज समाज और माशरे के अंदर देखा क्या जाता है कि बाप के अंदर खुद तो रहम का जज्बा नहीं होता है। बहुत से बाप ऐसे हैं जो बहुत संग दिल होते हैं, उनका दिल पत्थर की तरह होता है, वो चार चार साल पाँच पाँच साल अपनी औलाद को नहीं देखते हैं तो उन्हें कोई गम नहीं होता है, वो बिल्कुल बेफिक्र रहते हैं, उन्हें उसका कोई फिक्र नहीं होता, इतने सख्त दिल के होते हैं, इतने पत्थर दिल के होते हैं, और दूसरे अपने बच्चों को भी इसकी तालीम नहीं देते कि तुम ज़मीन वालों पर रहम करो, बल्कि वो तो रहम के खिलाफ उन्हें दावत देते हैं। बाज़ हज़रात तो इतना कह कर के अपने बच्चों को मदरसे भेजते हैं, स्कूल भेजते हैं कि बेटा जाओ, अगर तुम्हें कोई एक थप्पड़ मारेगा तुम दो थप्पड़ खींच करके मारना। क्या शरीयत ने हमें इसी की तालीम दी है कि अपने बच्चों को हम ये सिखाएं कि कोई तुम्हें एक थप्पड़ मारे तो तुम दो थप्पड़ मारना? नहीं, हरगिज़ नहीं। अपने बच्चों को समझाएं कि बेटा अगर तुम्हें कोई थप्पड़ मारे तो जा करके अपने उस्ताद से शिकायत करो, थप्पड़ मारने की आदत से बचना ये रहम के खिलाफ है, बर्दाश्त करने की कोशिश करना ये रहम का तकाजा है, उसको समझाना कि देखो थप्पड़ क्यों मारते हो, किसी को मारना नहीं चाहिए, ये तालीम हमें अपने बच्चों को देनी चाहिए, ये रहम दिली का जज्बा उनके अंदर हमें पैदा करने चाहिए, ना कि बाज़ बापों की तरह कि खुद तो उनके अंदर रहम नहीं है और दूसरे अपने बच्चों के अंदर भी रहम दिली का जज्बा नहीं पैदा करते हैं। घर के अंदर बहुत से लोग रहते हैं, छोटे छोटे बच्चे भी हैं, बाज़ घरानों में घर के अंदर बहू आ जाती है,
अगर बाप उससे नाराज़ हो जाता है अपनी बहू से, तो अपने बच्चों को भी ये ताकीद करता है कि तुम लोग भी नाराज़ हो जाओ। अगर उनके अंदर ज़रा सा रहम होता है, ज़रा सी शफ़क़त होती है, लेकिन अपनी शफ़क़त को और अपनी मोहब्बत को वो ज़ाहिर नहीं कर पाते हैं, क्योंकि बाप की ताकीद होती है, बाप का हुक्म होता है कि तुम उसके साथ रहम दिली का मुजाहरा ना करो, तुम उसके साथ मोहब्बत का इजहार ना करो। इस तरह से हमारे समाज के अंदर बुराइयां पैदा हो गई हैं कि जिसका तस्वुर बहुत से लोगों के जहनों में नहीं आता है। लिहाजा एक बाप को चाहिए कि अपने बच्चों के अंदर रहम दिली का जज्बा पैदा करे, अपने बच्चों के अंदर शफ़क़त का जज्बा पैदा करे, अपने बच्चों के अंदर मोहब्बत का जज्बा पैदा करे और उनके दिल को नरम बनाए और ख़ुद भी वो नरम रहे। इसी तरीके से इज्तिमाई तरबियत का एक हिस्सा ये भी है कि बच्चों को हर काम शफ़क़त और नरमी से करने की तलकीन की जाए और दूसरों के साथ हमेशा शफ़क़त व मोहब्बत से पेश आने की तालीम दी जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इन्ना अल्लाह रफ़ीकुन युहिब्बुर रिफ़्क़ा व युअ्ती अलर रिफ़्क़ी मा ला युअ्ती अलल उनुफ़। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अल्लाह रब्बुल आलमीन नर्म है, रफ़ीक है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन नरमी पर वह चीज़ें अता करता है जो सख्ती पर नहीं अता करता है। लिहाजा एक बाप को चाहिए कि अपने बच्चों को नरमी की तालीम दे और नरमी से हर काम करने की तलकीन करे। इसी तरीके से इज्तिमाई तरबियत का एक तकाज़ा ये भी है कि एक बाप को चाहिए कि अपने बच्चों को अफ़ो दरगुज़र का सबक सिखलाए, अफ़ो दरगुज़र की तालीम दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है, वह अंतअफ़ो अक़रबु लित्तक़्वा, अगर तुम माफ़ कर दोगे तो ये तकवा के ज़्यादा करीब है। बदला लेना इस्लाम के अंदर जायज़ है, इंतकाम ले सकते हैं, बदला ले सकते हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है वह अंतअफ़ो अक़रबु लित्तक़्वा, अगर तुम माफ़ कर दोगे, अगर तुम दरगुज़र कर दोगे तो ये तकवा के ज़्यादा करीब है। अपने बच्चों को उसकी तालीम दी जाए कि कभी कोई किसी से गलती हो जाए, तुम बदला लेने पर कादिर हो तो तुम उसके बाद भी उसको माफ़ कर दिया करो, क्योंकि ये तकवा के ज़्यादा करीब है और अल्लाह रब्बुल आलमीन के तकर्रुब हासिल करने का एक अहम ज़रिया है। इसी तरीके से एक वालिद की ज़िम्मेदारी बनती है कि इज्तिमाई तरबियत करते वक्त उन्हें यह बात भी बतलाए कि वो अपने गुस्से को पी जाएं। गुस्सा अगर आए तो गुस्से को जाहिर ना करें, और गुस्सा जिस गलत काम का मुतालबा कर रहा हो गुस्से को दबा करके उस गलत काम को ना करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाता है, वल काज़मीन अल गैज़ा वल आफ़ीन अनिन नास। अल्लाह रब्बुल आलमीन यहाँ मोमिनिन का तज़किरा कर रहा है और उन लोगों का तज़किरा कर रहा है जो जन्नत में जाने वाले हैं या जो आमाल जन्नत में लेकर के जाएंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा वल काज़मीन अल गैज़, उनमें से एक ऐसे लोग होंगे जो अपने गुस्सा को पी जाते हैं, वल आफ़ीन अनिन नास, और लोगों को माफ़ फरमा देते हैं। इसलिए एक बाप को चाहिए कि इज्तिमाई तरबियत करते वक्त अपने बच्चों को इसकी तालीम दे कि जब गुस्सा आए तो गुस्सा पी लिया करें, गुस्सा आए तो गुस्से को दबा लिया करें, लोगों से गलतियां हो जाएं। समाज और मुआशरे में रहना है, मिलजुल के रहना है, समाज और मुआशरा के लोगों से मिल करके बना हुआ है। अगर हर शख्स गुस्सा दिखाने लगेगा, हर शख्स बदला लेते हुए चलेगा तो समाज और मुआशरा बिखर जाएगा और सारे लोग एक दूसरे से अलग हो जाएंगे। इसलिए बाप को चाहिए कि खुद गुस्सा ना करे, खुद गुस्से को पी जाए, क्योंकि गुस्से को पी जाना बहुत बड़ी फजीलत है और गुस्से को पी जाना ये सवाब का काम है और लोगों से दरगुजर करना भी ये सवाब का काम है। बच्चों को इसकी तरबियत देनी चाहिए, बच्चों को यह बात बतलानी चाहिए। इसी तरीके से हदीस के अंदर आता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, मन कज़म गैज़न वहुव क़ादिरुन अला अन युन्फिज़हु, कि जो शख्स गुस्से को पी जाए हालांकि वो गुस्से को नाफिज़ करने पर कादिर हो, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन क़यामत के दिन तमाम लोगों की मौजूदगी में उसको बुलाएगा और कहेगा कि हूरों में से जितनी हूरें तुम्हें चाहिए तुम चुन लो, ले लो। ये गुस्सा पीने की फजीलत है। लिहाजा इस हदीस को भी अपने बच्चों के सामने रखा जाए।
इस हदीस को भी अपने बच्चों को बतलाया जाए कि देखो बेटा, देखो बाबू, गुस्सा पीने की क्या फजीलत है, गुस्सा ना करने की क्या फजीलत है, ताकि बच्चा समाज और माशरे में जब ज़िंदगी गुजारे तो कुछ ऐसे उमूर जब उसके सामने आए जिससे उसको गुस्सा आए तो उस वक्त इस हदीस को याद करे और वो गुस्सा करने से बच जाए। इसी तरीके से इज्तिमाई तरबियत का एक तकाजा ये भी है कि एक वालिद अपने बच्चे को ये भी बतलाए कि बेटा, जब तुम रास्ते में चलो और रास्ते में कोई तकलीफ दे चीज़ हो जिससे समाज और मुआशरे में रहने और बसने वाले लोगों को नुकसान पहुंचे, वो उससे ठोकर खा सकते हैं, उससे उनको नुकसान पहुंच सकता है, तो तुम उस चीज़ को रास्ते से अलग कर दो, तुम उस गंदगी को रास्ते से दूर कर दो, उस अज़ियत देने वाली चीज़ को रास्ते से हटा दो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि ईमान के 70 से ज़ायद और बाद रिवायत में है कि 60 से ज़ायद शोबे हैं, अफ़ज़लुहा क़ौलु ला इलाहा इल्लल्लाह, उसमें सबसे पहली जो शाख है, सबसे अफजल जो शाख है वो ला इलाहा इल्लल्लाह है, कलमे तौहीद है। वह अदनाहा इमातुल अज़ा वल हया शुअबतुन मिनल ईमान। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ईमान की जहाँ 70 से ज़्यादा शाखें हैं या 60 से ज़्यादा शाखें हैं, उनमें सबसे अफजल ला इलाहा इल्लल्लाह कलमे तौहीद का कहना है, और सबसे निचले दर्जे की जो शाख है वो रास्ते से किसी तकलीफ देह चीज़ को हटा देना है, और हया भी ईमान का एक दर्जा है। लिहाजा अपने बच्चों को समाजी तरबियत देते वक्त इस बात को भी बतलानी चाहिए कि वो रास्तों से तकलीफ देह चीज़ को हटा लिया करें ताकि दूसरों को उससे तकलीफ ना हो। इसी तरीके से उन्हें यह भी बतलाया जाए कि वो रास्तों में ना बैठें, कि रास्तों में बैठ करके कोई खातून आ रही है, किसके घर कौन आ रहा है, किसके घर कौन जा रहा है, कोई औरत आ रही है, रास्तों में ना बैठे। लेकिन अगर उन्हें रास्तों में बैठना ज़रूरी ही हो जाए कि अब रास्तों में बैठना ही है, तो रास्ते के हक़ को अदा करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रास्ते के हक़ को बतलाया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ग़ज़्ज़ुल बसर, अपनी निगाहों को नीची रखें, किसी आने जाने वाले को ना देखें। रास्ते में कभी ख़वातीन भी आती हैं, कभी मुसलमान औरतें भी आती हैं, कभी दोशीज़ाएँ भी आती हैं, कभी मोमिनात भी आती हैं, रास्ते में बहुत से लोग आते हैं, लिहाजा अपनी निगाहों को पस्त रखो। नंबर दो, रद्दुस्सलाम, और सलाम करने वाले के सलाम का जवाब दो। नंबर तीन, अल अम्र बिल मारूफ व नहय अनिल मुनकर, रास्ते में जब बैठे रहो तो अम्र बिल मारूफ, नेकी का हुक्म दियो, भलाई का हुक्म दो। रास्ते में बैठो तो नेकी का हुक्म दो, भलाई का हुक्म दो, और बुरे काम से रोको, मनहियात से, गलत काम से रोको। तो ये रास्ते में बैठने का तरीका है, रास्ते में बैठने के हुकूक हैं। लिहाजा सबसे पहले तो बच्चे को ये बतलाया जाए कि रास्ते में ना बैठें, लेकिन अगर बैठना ज़रूरी ही हो जाए किसी काम की वजह से, तो इन चीज़ों का लिहाज रखें, निगाहें पस्त रखें, आने जाने वाले लोगों के सलाम का जवाब दें, अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर के फरीज़ा को अंजाम देते रहें। ये रास्ते में बैठने के आदाब हैं और रास्ते में बैठने के हकूक़ हैं, जिसका पासो लिहाज करना रास्ते में बैठने वाले लोगों के लिए ज़रूरी हो जाता है। इसी तरीके से इज्तिमाई तरबियत का एक तकाजा ये भी है कि बाप अपने बच्चे को समझाए कि बेटा, तुम बड़ों का अदब करो, छोटों से शफ़क़त करो। लेकिन आज समाज और मुआशरे के अंदर ये चीज़ बिल्कुल ख़त्म है, बिल्कुल मादूम है। हमने अपनी निगाहों के सामने ऐसे ऐसे लोगों को देखा है कि बाप घर के अंदर मौजूद है, बाप घर के अंदर बैठा हुआ है, बाप घर के अंदर हाजिर है, और उसका बेटा अपने से बड़े बेटे को गालियां देता है, उसका बेटा अपने से बड़े बेटे की बीवी को मारने दौड़ता है, उसका बेटा अपने
بڑے بھائی کی بیوی کو گالیاں دیتا ہے، لعن طعن کہتا ہے، حالانکہ وہ اس سے عمر کے اندر بڑی ہے، لیکن باپ کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، باپ اپنے بچے اس کو اس کی تعلیم نہیں دیتا ہے، باپ خاموش بیٹھا ہوا ہے اور تماشا دیکھ رہا ہوتا ہے، حالانکہ اس وقت باپ گھر کا ذمہ دار ہوتا ہے، باپ مضبوط بھی ہوتا ہے، باپ طاقتور بھی ہوتا ہے، اللہ نے اس کو زبان بھی دی ہوتی ہے، لیکن نہیں، وہ ایسا نہیں کرتا ہے کہ اپنے بچے کو ڈانٹے، وہ اپنے بچے کی اجتماعی تربیت نہیں کر رہا ہے، وہ اپنے بچے کو یہ نہیں سکھلا رہا ہے کہ بیٹا جب تم سماج اور معاشرے کے اندر رہو تو اپنے سے بڑوں کا ادب کرو، وہ کسی بھی طرح رہے، اپنے سے بڑوں کا ادب سکھلایا جائے، اپنے سے بڑوں کے ادب کے بارے میں بتلایا جائے اس کو۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے، لیس منا من لم یرحم صغیرنا ویوقر کبیرنا، وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے، ہمارے طریقے پر نہیں ہے جو بڑوں کا ادب اور احترام نہ کرے اور چھوٹوں پر شفقت نہ برتے۔ ایسے ایسے گھرانے ہیں، ایسے ایسے لوگ ہیں کہ باپ کی موجودگی میں اور بسا اوقات باپ کے اشارے پر، باپ کے آمادہ کرنے پر بہت سے لوگ چھوٹی چھوٹی بچیوں کو، چھوٹے چھوٹے لڑکوں کو گالیوں سے نوازتے ہیں، طعن و تشنیع سے نوازتے ہیں، حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، شریعت اسلامیہ نے اس بات سے منع کیا ہے کہ کوئی شخص اپنے بڑے کی بے عزتی کرے یا اپنے چھوٹے کو تکلیف پہنچائے۔ تو اجتماعی تربیت کرتے وقت ایک باپ کو چاہیے کہ اپنے بیٹے کو، اپنی اولاد کو سمجھائے کہ بیٹا بڑوں کا ادب کرو، چاہے وہ تمہارا بھائی ہو، چاہے وہ تمہاری بھابھی ہو، چاہے وہ تمہارے رشتہ دار ہوں، چاہے وہ تمہارا خالہ زاد بھائی ہو، ماموں زاد بھائی ہو، کوئی بھی ہو، اگر تم سے بڑا ہے تو اس کا احترام کرو، اور اگر تم سے چھوٹا ہے، چاہے وہ تمہاری بھتیجی ہو، چاہے وہ تمہاری بھانجی ہو، چاہے کوئی عام رشتہ دار ہو، تو اس کے اوپر شفقت کا معاملہ کرو، اس کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرو۔ آج کے نشست میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے نشست میں کچھ اور باتوں کو لے کر کے پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔